आकल आकलम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा है सेहन में और इर्द गिर्द जगह सब खाली है मस्जिद ख़ाली एक दो सिहाबा बैठे हैं साइड पर कोई शख्स अजनबी बाहर से आया और आपके पास जगह सारी ख़ाली है मस्जिद नबी में हजूम नहीं है मिलने के लिए आया तो जब आपके करीब आया बैठने के लिए तो आकल इस्लाम थोड़ा सा उठे अपने जिसम अथहर को जिसम मुबारक को हरकत दी और थोड़ा सा हरकत दे के फिर बैठ गए एक सहाबी ने अर्ज़ किया या रसूल्ला यहाँ तो जगह की बड़ी फराखी है कुशादगी है कोई ऑक्यूपेशन है नहीं लोग बैठे ही नहीं तो आकल इसलम आपने ये तकलीफ़ क्यों फरमाई आपने फ़रमाया मसला मस्जिद की जगह का नहीं है मसला दिल की जगह का फ़र्श पे जगह थी देखना यह है कि दिल में भी किसी आने वाले अजनबी के लिए जगह है या नहीं मैं उसे उस जगह का एहसास दिलाने के लिए यह किया है तो आपका एक छोटा सा एक फेल होता है उस फेल से मैसेज बहुत बड़ा चला जाता है अगर नेगेटिव सिमत में हो तो उसका भी मैसेज बड़ा जाता है पॉजिटिव सिमत में हो तो उसका भी मैसेज बढ़ा जाता है बदकिस्मती ये कि हम ये सबक ज़िंदगी से भूल चुके हुए हमारी ज़िंदगियों की तख्तियों से ये सबक मैब हो गया हुआ और वाज करने वाले वाज में भी सबक नहीं देते पढ़ाने वाले पढ़ाने में नहीं देते खतीब खिताब में नहीं देते आलिम अपने इल्म के ज़रिए ये सबक नहीं देते तो भूल गए हम अगर इंसानी रवैये उनके अंदर रवैयों में इतनी वसअत और इतनी रहमत और दूसरे के लिए इतनी स्पेस रिस्पेक्ट कंसर्न दूसरे के लिए कंसर्न उसके एहसास के लिए कि वो फील क्या करेगा दूसरे की फीलिंग्स का कंसर्न अगर इतना आ जाए तो रवैये खैर पर कायम हो जाते हैं